चैनल। लॉकडाउन 10-15 दिन से लगा है तो कहीं जा भी नहीं पा रहे हम लोग, ब्लॉग भी नहीं बना पा रहे हैं। तो आज ब्लॉग कुछ हट के बनाने वाले हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और जब हम लोग यूपी से आसाम का राइड किए थे तो उस टाइम में एक बाइक में छोटा सा दिक्कत आया था, जैसे कि उसका टाइपिट से साउंड आने लगा था किट किट करके। तो हम लोग एक बार भाई एजेंसी में, जैसे कुछ दिन जब वहाँ से आने के बाद 10-15 दिन बाद एजेंसी में सर्विस कराने के लिए दिया गया, तो उस टाइम में इसका टाइमिंग हमें हम लोग को लगा कि टाइमिंग चेन का आवाज़ है, तो टाइमिंग चेन भी चेंज हुआ और टाइपिट भी वहाँ में एजेंसी में ठीक किया, लेकिन अच्छे से ठीक नहीं कर पाया तो भी साउंड उतना आ ही रहा था। तो सोचे घर में बैठे बैठे कि क्यों ना इसका टाइपिट का आवाज़ सही कर लिया जाए। मौका मिला है आज, फटाफट खोलते हैं इसको, सही करते हैं। और आज दुनियाजर में गर्मी भी बहुत है, 36 डिग्री सेल्सियस तापमान है यहाँ का। गर्मी हम लोग देख सकते हैं, गर्मी बहुत है। हम पूरा भीग गए हैं, पूरा एकदम स्पोर्टिंग भीग चुका है। सो बाइक को फटाफट खोलते हैं और लास्ट में आपको बाइक का आवाज़ भी सुनाएंगे सेट करने के बाद। बहुत दिनों के बाद से धूप दिया है, 7-8 दिन के बाद धूप दिया, नहीं तो रेगुलर दिन में रात में बारिश ही बारिश। जो ग्रीन वाला वायर है ये फ्यूल गेज का वायर है ये, तो इसको ऐसे निकालेंगे। और ये अंदर का जो फ्यूल पंप है ये उसका वायर है। हम लोग को ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना, बस इसको यहाँ प्रेस करके बस निकल कर होगी। इसको अच्छी तरह से निकाल लेंगे। यहाँ में एक रबड़ का पैकिंग होता है, आप लोग देख सकते हैं। ये अच्छे तरह से निकालिएगा, अगर आप लोगों को घर में करना होगा तो अच्छे तरह से निकालिएगा, नहीं तो ये अगर टूट जाएगा तो जल्दी मिलना मुश्किल हो जाएगा। जल्दी कोई भी पार्ट्स मिलता नहीं है दुकान पे क्या एजेंसी में भी जल्दी नहीं मिलता है, और मिलेगा भी तो 3 का 13 लेंगे सब। उसको टी चाहिए इसके लिए, क्या टी
ये जो देख रहे हैं अंदर साइड में ये वाला इंटेक वाल्व है, इसका मूवमेंट मैंने 0.05 किया, और ये एग्जॉस्ट वाल्व है, इसका मूवमेंट 0.09 किया। तो अगर आप लोग के पास फिलर गेज नहीं होगा तो आप लोग इस ब्लेड को देख सकते हैं, इस ब्लेड के सहारे आप लोग टाइट कर सकते हैं। अगर इंटेक वाल्व को टाइट करना हो, अगर मिलाना हो, तो एक ब्लेड लीजिए और उसके अंदर में डालिए और इसको ऊपर से टाइट कीजिए। थोड़ा सा ही, मतलब कि इतना भी टाइट ना कीजिए कि ये ब्लेड पूरा उसी में जाम हो जाए, बस हल्का से उसमें मूवमेंट होना, मतलब ब्लेड निकल जाए, एक बार खींचने पे निकल जाए। और आगे वाला जो एग्जॉस्ट वाल्व है तो इसमें इसको टाइट करने के लिए उसके नीचे उसके बीच में डालिए और उसको सेम प्रक्रिया वैसे ही करना है, उसको भी टाइट कीजिए और ऐसा टाइट कीजिए कि वो भी निकल जाए, ये ना कि उसी में ब्लेड फंस जाए। तो इसको फटाफट फिटिंग करते हैं अब और चेक करते हैं कि आवाज़ कैसा है। तो पूरा काम कंप्लीट हो गया है। टाइपिट सेट करते करते हम लोग को 1-1.5 घंटा का टाइम लग गया है हम लोग को सेट करते करते, क्योंकि हम लोग के पास जो पिलर गेज था वो पिलर गेज था नहीं हम लोग के पास, तो हम लोग ब्लेड से ही सेट कर रहे थे उसको। तो सब फाइनल काम हो गया। बाइक को भी हम लोग फिटिंग कर दिया घर से आना। तो एक बार आवाज़ सुनते हैं इसका, स्टार्ट करके बाइक का। तो आप लोगों ने आवाज़ सुनाई है, पहले जितना आवाज़ आता था उतना अब आवाज़ नहीं आ रहा। अब पूरा कंप्लीट हो गया, पूरा सही हो गया ठीक से। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पर नया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बाय।